जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल CAPF अनलॉक में। तो जैसे कि हम हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग सीरीज़ चला रहे थे, तो उसमें हम 2 स्टेज कंप्लीट कर चुके थे। स्टेज 1 जो आपका PST एंड डॉक्यूमेंटेशन था, और स्टेज 2 जो कि आपका रिटन एग्जामिनेशन था। तो आज हम कवर करेंगे स्टेज 3 जो है आपका स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट। तो दोस्तों आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे पुराने वीडियोस आप ऊपर आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी प्रकार के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। स्टेज 3 स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। पहले हम बात कर लेते हैं इंग्लिश टाइपिंग की। इंग्लिश टाइपिंग में आपको मिनिमम 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए होगी कंप्यूटर पे, कॉरेस्पॉन्डिंग टू 10,500 KDPH। KDPH होता है आपका की डिप्रेशन पर आवर। जैसे आप किसी भी चीज़ की 1 घंटे के हिसाब से स्पीड निकाल लेते हैं कि भाई इसकी अभी ये स्पीड है गाड़ी का, जैसे आप बोल देते हैं कि भाई इतने किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। तो सेम वही है कि आप टाइपिंग चाहे 10 मिनट का होगा आपका टेस्ट, लेकिन आपकी स्पीड आवर के हिसाब से की डिप्रेशंस होंगे विद एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशंस फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। बेसिकली यही माना जाता है कि जो की डिप्रेशंस होते हैं उनमें 5 की डिप्रेशंस को मिला के एक वर्ड माना जाता है। तो इंग्लिश टाइपिंग का आपका क्लियर हो गया। आपको बाकी इससे मतलब नहीं है, आप सिर्फ इतना फोकस रखिए कि 35 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड आनी चाहिए वहाँ पे, नेट स्पीड जो है। अब देख लेते हैं हिंदी टाइपिंग। मिनिमम स्पीड ऑफ 30 वर्ड पर मिनट इन कंप्यूटर कॉरेस्पॉन्डिंग टू 9,000 KDPH विद एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। यानी हिंदी टाइपिंग में आपकी 30 वर्ड पर मिनट स्पीड होनी चाहिए कंप्यूटर में। KDPH इसका निकलेगा 9,000 KDPH और एवरेज वही रहेगा 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। तो ये आपका क्लियर हो गया स्पीड के रिगार्डिंग कि इंग्लिश टाइपिंग में आपकी 35 वर्ड पर मिनट स्पीड होनी चाहिए और हिंदी टाइपिंग में आपकी 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अब दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो आपकी क्वेरीज भी होती हैं और जो आपका हेल्प भी करेंगी। आप टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तो बिकॉज आपको वो चीज़ें क्लियर रहेगी तो आप वहाँ पे हौच पौच नहीं होंगे बिल्कुल उसको लेके। तो हम वो चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं अभी। की हाईलाइट्स फॉर टाइपिंग टेस्ट। सबसे पहला है द टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड ऑन MS वर्ड सॉफ्टवेयर। CISF में टाइपिंग टेस्ट जो है अभी तक MS वर्ड सॉफ्टवेयर पे ही हो रहा है। जैसे बाकी CRP वगैरह में अलग सॉफ्टवेयर पे होता है जिनमें बैकस्पेस वगैरह बंद रहता है। CISF में आपको बैकस्पेस एडिटिंग, बैकस्पेस ये आपका अलाउड रहेगा, लेकिन आपको कोशिश ये करनी है कि आपको तैयारी इस हिसाब से करनी है कि आपका बैकस्पेस बंद ही है, यही मान के चलिए आप। तो उससे क्या है, आपके दूसरे जो आप एग्जाम्स देंगे, मान लीजिए CRPF का देंगे, किसी और भी मिनिस्ट्रियल का देंगे, तो उसमें भी आपकी हेल्प करेगा ये। दूसरा है टाइम अलाउड फॉर टाइपिंग टेस्ट इज 10 मिनट्स। इसको क्लियर रखिएगा, आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो 10 मिनट के लिए होगा। 10 मिनट तक आपको टाइप करना है। यू कैन रीटाइप द मैटर इफ कंप्लीटेड द होल मैटर विद इन 10 मिनट्स। इसमें बहुत से कैंडिडेट्स गलती कर देते हैं कि उनका जो आपको टाइपिंग मटेरियल दिया है, जो पेज दिया है कि इसको आपको टाइप करना है, आपने उसको पूरे को टाइप कर दिया है 10 मिनट के अंदर और आप बैठ गए हो वहाँ पे। ये गलती आपको नहीं करनी है, इसलिए पहले ही क्लियर कर लीजिए इस चीज़ को कि आपका जो मैटर मिला है अगर आपने उसको टाइप कर दिया है पूरा तो आप दोबारा से स्टार्ट कीजिए उसको, वो आपकी स्पीड में ही काउंट होगा वो भी। चौथा आता है एंश्योर टाइपिंग द मैटर विद एक्यूरेसी। बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो मैटर को 2-3 बार टाइप कर देते हैं 10 मिनट के अंदर, लेकिन फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं होता। इसका कारण यही है कि उनकी एक्यूरेसी नहीं होती है। वो स्पीड में टाइप तो कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं पता है कि क्या टाइप कर रहे हैं, कुछ को रिपीट कर रहे हैं, कुछ गलत टाइप कर रहे हैं, कुछ लाइंस खा जा रहे हैं। तो ये आपको नहीं करना है। आपको ध्यान रखना है कि आपके पास 10 मिनट है और आपको स्पीड इंग्लिश में 35 की, हिंदी में 30 की निकालनी है, क्योंकि टाइपिंग के मार्क्स तो है नहीं कि आपके मेरिट में जुड़ेंगे। तो इस आपको 35 और 30 ये फोकस विद एक्यूरेसी लेके चलना है, तो आपका टाइपिंग आराम से निकल जाएगा। 5वीं चीज आती है मिस्टेक्स आर ऑफ 2 टाइप्स।
फुल मिस्टेक्स एंड हाफ मिस्टेक्स। जो आप टाइपिंग टेस्ट में मटेरियल आपने टाइप किया है उसकी जो चेकिंग होती है उसमें आपकी गलतियां दो टाइप से गिनी जाती हैं, एक होती है फुल मिस्टेक्स और एक होती है हाफ मिस्टेक्स। इसके ऊपर मैं अलग से आपको वीडियो दूंगा, फुल मिस्टेक्स में क्या क्या गलतियां होंगी और हाफ मिस्टेक्स में क्या क्या गलतियां आती हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं छठे पॉइंट की तरफ। नेट स्पीड विल बी कैलकुलेटेड आफ्टर डिडक्टिंग मिस्टेक्स फ्रॉम ग्रॉस स्पीड। यानी कि आपने जितना भी पूरा मैटर टाइप किया है उसमें से ये जो पांचवें पॉइंट पे मैंने बताया है कि फुल मिस्टेक्स और हाफ मिस्टेक्स, इनको माइनस करने के बाद जो आपकी स्पीड बची वो आपकी नेट स्पीड होगी। उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। वो नेट स्पीड आपकी 35 से ऊपर होनी चाहिए। ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। तो दोस्तों, मैंने मेरी तरफ से आप लोगों को टाइपिंग के रिगार्डिंग हर चीज़ बता दी है। फिर भी आप लोगों का अगर कोई क्वेरी, कोई डाउट है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं उसको जल्द से जल्द क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, ये हमने 3 स्टेज कवर कर लिए हैं। स्टेज 1 पीएसटी डॉक्यूमेंटेशन, स्टेज 2 रिटन एग्जामिनेशन, स्टेज 3 स्किल टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। अब हम मेडिकल पे वीडियो लेके आएंगे जो स्टेज 4 है आपका। तो दोस्तों, तब तक अपनी तैयारी में लगे रहिए। जय हिंद, ओवर एंड आउट।